होलैंड कौन सा होलैंड है? ये लंडू कम से कम राम राम से भाई। गुरुवीर छपरी ने अपने रोहित भाई के बारे में फिर से गलत बोला। उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे भाई लोग देखो इसने क्या कहा। लंडूजर का क्या हाल हो रहा है जो कि आप सभी बोलते हो, और अब क्या हो रहा है? क्यों ये होलैंड कौन सा होलैंड है? ये लंडूजर मुझे ना बताया क्या कहते खंचगा कम से कम 30-35 कहते जो महिंद्रा ट्रैक्टर नहीं वो कहते 1 नंबर का है। ठीक है जो गदड़ी है वो तो गदड़ी है।